हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑल एग्जाम प्लेस। ऑल एग्जाम प्लेस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रोहित खेरा। इस वीडियो में बात कर रहे हैं परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन की पार्ट 2 की। इसके पहले पार्ट 1 जो कि बेसिक वीडियो है, जिसमें मैंने समझाया है परमुटेशन कॉम्बिनेशन होता क्या है, फैक्टोरियल क्या है, बिल्कुल बेस वीडियो है। वहाँ पे मैंने क्वेश्चन नहीं सॉल्व कराए हैं, इसमें केवल क्वेश्चन सॉल्व होंगे। तो इसके पहले वो वीडियो देखें ताकि आपका बेस क्लियर हो, उसके बाद आप क्वेश्चंस पे आइए। अब क्वेश्चन का लेवल वाइज मैं वीडियो बनाऊंगा और टाइप वाइज। अभी जो टाइप है वो लेटर वाले हैं, ठीक है, जिसमें लेटर में आप पूछता है कितने और लेटर बन सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं रोहित खेरा, ये मेरी प्रोफाइल है। आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप पे जुड़ सकते हैं, साथ में फेसबुक पे भी लॉग इन कर सकते हैं, इस नंबर से मुझे ऐड कर सकते हैं। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है कि हाउ मैनी डिफरेंट वर्ड्स ऑफ लेटर ऑफ वर्ड आर्मर टू बी अरेंज। आर्मर से कितने सारे शब्द बनाए जा सकते हैं। अब देखिए, कुछ नहीं करना होता है, जैसे ARMOUR। सबसे पहले देखना कोई रिपीट तो नहीं है। टोटल कितने हैं? 1 2 3 4 5 6, ठीक है, 6 है तो ये हो जाएगा 6P6। कोई रिपीट है? अगर कोई रिपीट होता है उसके लिए इतने फैक्टोरियल से डिवाइड करते हैं। जैसे यहाँ पे R रिपीट है तो 6P6 हो जाएगा 6 फैक्टोरियल। R यहाँ पे रिपीट है 2 बार, इसलिए 2 फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा 720 बटे 2 यानी 360। तो इसका आंसर हो जाएगा 360 यानी नन ऑफ दिस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिटी से कितने शब्द बन सकते हैं। अब प्रिटी में भी देखिए PRETTY, यहाँ पे T 2 बार रिपीट हो रहा है, बाकी लेटर नहीं है। टोटल है 6 फैक्टोरियल बाय 2 यानी 720 बटे 2 360। आंसर हो जाएगा C ऑप्शन। फिर बोल रहा है रिकवर से कितने बन सकते हैं। रिकवर में R E है, C है, O है, V है, E है, R है। अब देखिए यहाँ पे R कितनी बार है? 2 बार है। E कितनी बार है? 2 बार है। टोटल वर्ड है कितने? 7। तो ऊपर तो होगा कितना? 7 फैक्टोरियल, 7P7। नीचे R के लिए 2 फैक्टोरियल, E के लिए 2 फैक्टोरियल। ऐसा नहीं करना है कि E 2 बार है और R भी 2 बार है तो 4 फैक्टोरियल से डिवाइड कर दी, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। पर्टिकुलर कोई रिपीट हो रहा है उसके लिए उतना फैक्टोरियल यूज़ करना है। 7 फैक्टोरियल होता है 5040 बाई 2 इंटू 2 यानी 4 से डिवाइड कर देते हैं इसको, तो 4 एकम 4 बचा 1 उतारा 0, 4 दूनी 8 बचा 2, 4 छंग 24, 1260। C ऑप्शन हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट, अब बोल रहा है जज से कितने बनेंगे। नेक्स्ट वैरायटी हो गई इसमें। अब बोल रहा है वॉवल कैसे होना चाहिए, साथ में होना चाहिए। सबसे पहले वॉवल होते क्या है हिंदी में, जिसको हम स्वर कहते हैं। स्वर होता क्या है? स्वर A E I O और U, ये हमारे क्या है? सब स्वर है। अब बोल रहा है ये साथ में आए, ठीक है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये और एग्जाम में आता ही आता है। जैसे लिखा है जज, ठीक है, जज में E स्वर है और U स्वर है, ये दोनों साथ में आ गए, मतलब इनको एक बोरी में पैक कर दिया तो ये कितने गिने जाएंगे? 1 गिने जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा आपके पास G बचा, J बचा और D बचा और G बचा, ठीक है। तो आपके पास 3 ये और 1 ये दोनों मिलके बनाएंगे 4 फैक्टोरियल। अब कोई रिपीट होता तो इतने से डिवाइड करते, लेकिन यहाँ पे कोई भी रिपीट नहीं है। अब देखिए E और U जो अंदर पैक हैं बोरी के, या मैं कहूँ 1 हो गए हैं, तो ये आपस में भी तो अरेंज होंगे। U बोलेगा मैं आगे आऊँगा, E बोलेगा मैं पीछे जाऊँगा, तो जितने लोग हैं उतने फैक्टोरियल से अरेंज होंगे, यानी 2 फैक्टोरियल से। तो इसमें उतने फैक्टोरियल का क्या करना है आपको? इंटू करना है। हो जाएगा 24 गुणा 2, आंसर हो जाएगा 48, ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए यहाँ पे इंस्टीट्यूट है, इसमें बोल रहा है I साथ में आना चाहिए। जितने भी I हैं सब कैसे आए? साथ में आए। अब देखिए INSTITUT, इंस्टीट्यूट। I साथ में आए, एक I है और एक ये 2 I है। अभी 2 I साथ में हो गए तो ये कितने गिने जाएंगे? 1 गिने जाएंगे। आपके पास बचा कितना? 1 2 3 4 5 6 7, 7 ये बचे, 1 ये बचा। तो आपको जमाने के तरीके हो गए कितने? 8 फैक्टोरियल। अब रिपीट जो है उसके लिए आपको इतने से डिवाइड करता है। I 2 बार रिपीट है, 2 फैक्टोरियल से डिवाइड कर दिए। T 3 बार रिपीट है,
3 फैक्टोरियल से डिवाइड कर दिया। और देख सकते हैं आप कुछ रिपीट है, कुछ रिपीट नहीं है। अब देखिए ये आई भी आपस में अरेंज होगा कितने फैक्टोरियल से, 2 फैक्टोरियल से। ये 2 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल कट गया, ये आ गया 40 320 बटे 6। अब इसको आप सॉल्व कर लें तो जाएगा 6 छंग 36 बचा 4 उतारा 3 6 7 42 बचा 1 उतारा 2 6 तो नहीं 12। आंसर आ गया 6720 यानी बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है एलिफेंट। एलिफेंट से कितने बनेंगे जब स्वर साथ में आए, वॉवल साथ में आए। अब ई, दूसरा ई और ए, ये 3 इसमें वॉवल हैं, कितने गिने जाएंगे, 1 गिने जाएंगे। इसके अलावा बचता है एल बचता है, पी बचता है, एच बचता है, एन बचता है और टी बचता है। तो 1 2 3 4 5 ये और एक ये 6 जमाने के तरीके हो गए कितने, 6 फैक्टोरियल। अब ये आपस में भी अरेंज होंगे कितने तरीके से, 3 लोग हैं तो 3 तरीके से। अब कोई रिपीट है उसके लिए उतना से डिवाइड करेंगे। ई यहाँ पे कितनी बार रिपीट है, 2 बार रिपीट है, इसलिए 2 फैक्टोरियल से यहाँ पे डिवाइड कर देंगे हम। तो हो जाएगा 720 गुणा 6 बटे 2, 2 तिया 6, ये हो जाएगा 3 0 0 3 दूनी 6 7 तिया 21, 2160 हो जाएगा हमारा आंसर, बी ऑप्शन। अब बोल रहा है मिनिमम से कितने बनेंगे जब वॉवल साथ में है। वॉवल मिनिमम में कौन है, आई है 2 बार और यू है। ये तीनों लोग मिलके क्या बन गए, अब देखिए तीनों लोग मिलके क्या बन गए, 1 बन गए। अब एम बचा यहाँ पे हमारा, एन बचा, एम बचा, एम बचा, 4 ये हो गए और 3 जो मिलके बने हैं 1, टोटल हो गए कितने, 5 फैक्टोरियल। अब 5 फैक्टोरियल में देखिए आई 2 बार रिपीट है, 2 फैक्टोरियल से। एम यहाँ पे 3 बार रिपीट है, 3 फैक्टोरियल से। अब आई यू कितने लोग हैं, 2 लोग हैं, 3 लोग हैं, तो कितने का इंटू करेंगे, 3 फैक्टोरियल का इंटू करेंगे। तो हो जाएगा 120 बटे 2 60। आंसर हो जाएगा इसका पहला ऑप्शन 60। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है लीडिंग से कितने बनेंगे। अब देखिए लीडिंग में वॉवल साथ में होने चाहिए। वॉवल में यहाँ पे ई है, ए है, आई है, ये तीनों मिलके बन गए 1। बचा कौन, एल बचा, डी बचा, एन बचा और जी बचा, 4 ये बचे और 1 ये, टोटल तरीके हो गए 5। अभी आपस में भी अरेंज होंगे 3 फैक्टोरियल से। अब कोई रिपीट यहाँ पे है नहीं तो कोई इसे डिवाइड नहीं करेंगे। ये हो जाएगा 120 गुणा 6, 12 छंग 72, 720। अब देखिए एक क्वेश्चन ये भी आता है कि कितने में वॉवल साथ में नहीं होगा, तो आप डायरेक्ट नहीं निकाल सकते, आपको निकालना पड़ेगा पहले टोटल। टोटल को वॉवल वाले से माइनस करेंगे तब आएगा वॉवल नॉट कम टुगेदर। मैंने लिखा वॉवल नॉट कम टुगेदर, कितने में स्वर साथ में नहीं आए, तो आंसर होगा टोटल माइनस वॉवल वाले। अब जैसे इसका आंसर होगा टोटल में कितने होंगे, 3 और 4, 7 हैं तो 7 फैक्टोरियल यानी 5040 होगा, कोई रिपीट नहीं है। माइनस कर देंगे किससे, 720 से, तो हमारा आंसर आ जाएगा 4320। इसमें क्या होगा, वावल साथ में नहीं होंगी। ठीक है, तो कभी ये क्वेश्चन आए तो आप कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कॉपरेशन में ओ है, ए है, आई है और ओ है, ये सब हमारे स्वर हैं, मिलके बन गए 1। बचा क्या, सी बचा, आर बचा, पी बचा, आर बचा, टी बचा और एन बचा। 1 2 3 4 5 6 ये बचे और 1 ये, टोटल हो गए कितने, 7 फैक्टोरियल। अब देखिए ये 4 लोग हैं, 5 लोग हैं, 5 तरीके से जमेंगे। डिवाइड बाय ओ 3 बार रिपीट है, 3 फैक्टोरियल। आर 2 बार रिपीट है, 2 फैक्टोरियल। इसके अलावा आपको और कोई रिपीट नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा इसका 5040 इंटू 120/6 इंटू 2, यानी 12 से कटा 10, क्या जाएगा 10 का इंटू 50400, 50,400। तो आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। नॉट टुगेदर बोलता तो टोटल से क्या करते हैं, वॉवल वाले को माइनस कर देते हैं, तो आपका नॉट टुगेदर वाला आ जाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्टिकल में बोल रहा है वॉवल ओ है, आई है और ए है, तीनों मिलके क्या बन गए 1। पी बचा, टी बचा, सी बचा और एल बचा, 4 ये 1 ये, टोटल हो गए कितने 5। अभी आपस में
कितने तरीके से जमेंगे, 3 तरीके से जमेंगे। कोई रिपीट है यहाँ पे? कोई भी रिपीट नहीं है। OPTICAL, ठीक, कोई रिपीट नहीं है। ये हो जाएगा आंसर इसका 120 इंटू 6 720। अब देखिए नॉट कम टुगेदर बोलता तो यहाँ पे कितने हैं, 6 हैं, 7 हैं, तो 7 फैक्टोरियल आंसर होता। 7 फैक्टोरियल का होता 5040, माइनस करते कितने को, 720 को, तो आपका आंसर आता 4320। इसमें नॉट वाला हो जाता, वॉवल नॉट कम टुगेदर। तो याद रखिएगा नॉट वाले में क्या करना है, टोटल में से वॉवल वाले माइनस कर देंगे तो वॉवल नॉट कम टुगेदर वाला आ जाएगा। ठीक है, वॉवल नॉट कम टुगेदर आएगा। तो ये क्वेश्चन हो गए हमारे लेटर्स वाले, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्ज़ाम में आपको देखने को मिलेंगे। चलिए, तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इसके अलावा नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे नंबर वाले क्वेश्चन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद फिर हम पूरी वैरायटी चलेंगे, एक एक वीडियो में एक एक टॉपिक की एक एक टाइप के क्वेश्चन कवर करूंगा मैं, ताकि आपको पढ़ने में भी इजी रहे और समझने में भी इजी रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।